अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मदनी ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हाजिर हूं आपकी खिदमत में आज की मुख्तसर सी वीडियो के साथ। व्यूअर्स, आज आपके साथ मैं जिस गाड़ी का रिव्यू शेयर करने वाला हूं वो एक लैंड क्रूज़र VX लिमिटेड गाड़ी है। माशाल्लाह बहुत प्यारे लुक में साफ़ सुथरी हालत में ये गाड़ी मौजूद है। तो आप अगर इसे ख़रीदना चाहें तो ये गाड़ी बराए फ़रोख्त है। तो इसके हवाले से मज़ीद डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा, इसके मालिक का राब्ता नंबर और इस गाड़ी की कीमत समेत। वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, ये गाड़ी लैंड क्रूज़र VX लिमिटेड 1995 यानी कि 95 मॉडल है। बात करें इस गाड़ी के इंजन के हवाले से तो दोस्तों, इस गाड़ी में आपको 1FZ FE पेट्रोल इंजन जो है वो इंस्टॉल मिलेगा। बात करें इस गाड़ी के टायर्स की तो टायर्स इस गाड़ी के जैसा कि आप देख सकते हैं कि साफ़ सुथरे हैं। न्यू टायर्स इस गाड़ी में इंस्टॉल किए गए हैं। साल 2005 में इस गाड़ी को इंपोर्ट किया गया है और 2010 में इस गाड़ी को रजिस्टर किया गया है। लाहौर सिटी की इस गाड़ी की रजिस्ट्रेशन है। दोस्तों, इस गाड़ी में आपको डुअल AC भी इंस्टॉल मिलेगा। सनरूफ इस गाड़ी में मौजूद है। उसके अलावा इलेक्ट्रिक सस्पेंशन इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा। कूल बॉक्स इस गाड़ी में मौजूद है। हीटेड इस गाड़ी की सीट्स हैं। इंटीरियर का इस गाड़ी का अगर आप व्यू देखें तो माशाल्लाह बहुत ही साफ़ सुथरा इस गाड़ी का आपको इंटीरियर देखने को मिल जाएगा। सीट्स काफ़ी अच्छी कंडीशन की हैं। डैशबोर्ड और बाकी भी इस गाड़ी का इंटीरियर काफ़ी अच्छा है। बैक में इस गाड़ी के आपको फोल्डेबल सीट्स इंस्टॉल मिलेंगी। दोस्तों, सीट्स इस गाड़ी की हीटेड बताई गई हैं और एक्सटीरियर के लिहाज से अगर बात करें तो माशाल्लाह बहुत साफ़ सुथरी हालत का इस गाड़ी का एक्सटीरियर है। क्रूज़ कंट्रोल इस गाड़ी में आपको इंस्टॉल मिलेगा। जेन्युइन इस गाड़ी की जो है माइलेज बताई गई है जो कि 1,18,000 किलोमीटर है। तो हर चीज़ इस गाड़ी की इन वर्किंग कंडीशन है। डैशबोर्ड में आपको इस गाड़ी के एक डिस्प्ले भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अब हम आते हैं इसके मालिक का राब्ता नंबर और इस गाड़ी की कीमत की तरफ। तो इसकी कीमत जो है वो इसके मालिक के मुताबिक 36 लाख रुपए बताई गई है। तो आपने कमेंट सेक्शन में इस गाड़ी के हवाले से ज़रूर बताना है कि इसकी मुनासिब कीमत क्या होनी चाहिए। तो इसके मालिक का जो राब्ता नंबर है वो है जी 0334961515। वैसे आपको मेरे फेसबुक पेज पर भी ये नंबर मिल जाएगा जिसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो जी हाँ दोस्तों, ये थी हमारी आज की एक लैंड क्रूज़र VX गाड़ी। आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को यहीं पर लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।